जाती है, ऐसे गाती है। इनके प्यार का नगमा है, मौजों की रवानी है, जिंदगियाँ कुछ भी नहीं, तेरी मेरी कहानी है। एक प्यार का नगमा है। उसके बाद हमारे किशोरदा जी आते हैं। ओ मेरे दिल के चैन, ओ मेरे दिल के चैन, चैन आए मेरे दिल को दुआ कीजिए, अपना ही साया देख के तुम जान जहाँ शर्मा गए, अब तो पहली मंजिल है, सोच अभी से घबरा गए। उसके बाद हमारे अलका जी आती हैं। खुद भी तुम्हें तो मेरी लगा लो, भूल गया तू मैं ना भूली, उन कसमों में वादों को, दूरी मुझे आज जीने ना दे, दूरी मुझे आज जीने ना दे, तन्हाई तड़पाए, इतना मैं चाहूं तुझे, कोई किसी को न चाहे। फिर उसके बाद हमारे कहाँ सामने जाते हैं। जिंदगी को बिना प्यार कोई कैसे गुजारे, महबूब की आँखों में बड़ी बात है प्यारे, जिंदगी को बिना प्यार कोई कैसे गुजारे। नया बजे आते हैं। मिले हो तुम हमको मेरे नसीबों से, चुरा है मैंने किस्मत के लकीरों से, तेरी मोहब्बत से सांसें ली है, सदा रहना दिल करीब होके। मिले हो तुम हमको बड़े नसीबों से, चुराया है मैंने किस्मत के लकीरों से। और उसके बाद हमारे कुछ एक्टर आ गए। सबसे पहले हमारे अमिताभ बच्चन जी बोलते हैं। देखिए भाई साहब, मेरी तरफ से आपकी दिवाली आप लोगों को सुनाए। देखिए ऐसा कि भाई साहब आप लोग जो है, देखिए आज खुशियाँ मनाएंगे क्योंकि भाई साहब आप हैप्पी दिवाली है। इसलिए मैं आपसे कहना चाहता हूँ कि भाई अच्छे से मनाइएगा। देखिए बड़ा बम सब थोड़ा कम होएगा क्योंकि भाई साहब देखिए बम में थोड़ा असली बम भी हो सकता है। हाँ देखिए अभी हमारे धर्म जी आते हैं। माँ कसम ये बम छड़का, ये जो मेरी तरफ से हैप्पी दिवाली आप सभी लोगों के लिए मैं आपसे कहना चाहता हूँ, बम तरह जब पता करके लीजिएगा, उसमें कहीं असली तो निकलना है। मैं यही कहना चाहता हूँ। तभी नारा मारते हैं। अच्छा है, बहुत अच्छा अच्छा है। मेरी तरफ से दीपावली मुबारक हो। मेरी तरफ से भी है। वाला समझा इधर हमारे राजकुमार जी आते हैं। आशानी हम राजकुमार हैं, हम जानते हैं आज मेरी तरफ से हैप्पी दीपावली आप लोगों के लिए हम बहुत शुभकामनाएं देना चाहते हैं। समझे क्या जानी? तभी हमारे सिंह जो लाते हैं बोलते हैं, ओए ओए बाबू जी का ओए मेरी तरफ से हैप्पी दीपावली आप लोगों के लिए। मैं आपसे कहना चाहता हूँ ये दीपावली बहुत अच्छी है। आज मुझे बहुत अच्छा लग रहा।
आप लोगों को देख बाबू जी भी मेरे आए थे। अभी बोल के गया संजय में मेरी काजल कहती है ओए अगर इसे देखना ना वो उठा के पटूंगा, ओए मार दूंगा मैं। संजय में बाबू जी ने बोला अभी उसके बाद हमारे आते हैं अच्छा देखो हमें क्या पता लगता कैसा बेटा डॉक्टर कैसे जोड़े बाहर हमारे डॉक्टर हमेशा अगर मेरे काजल में कोई होगा आगे चल बैठा शाले कभी मार के भाग जाओगा शाले भाग जाओगा। अरे चकवा डोंट टेक मैं जो बोलता हूँ मैं वही करता हूँ, जो नहीं बोलता हूँ उसे नहीं करता हूँ, समझा क्या? अभी हमें सुनी जाते हैं। अरे भाई ओए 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 गुलाटी मैं तो कहता हूँ आज दीपावली है बहुत अच्छा है। ओए दुर्गा अरे मरे हुए कभी वापस नहीं आते हैं। मेरे आग मेरे कलर आग धरती का सीना चीर के आगे आसमान की छाती फाड़ के आगे। ओए ओए अरे बुढ़िया पागल हो गई है। हाँ उसके बाद हमारे आते हैं सुमित चटर्जी। मैं तुझे बोल जाऊँ क्या हो नहीं सकता और तुम मुझे बोल जाओ क्या मैं होने नहीं दूंगा। उसके बाद हमारे आते हैं संगीता। तू अपने इस की जरा टूट गए या दीपावली मेरी तरफ से रखो समझे क्या एक तरफ पर तू हटने। उसके बाद हमारे आते हैं श्रेय घोषाल जी आते हैं। अभी हमारे जाने के बाद अरे छोटे छोटे बच्चे वाला मेरे को नहीं मानते वाला आप सब क्या करें मेरे बच्चे वाला रोक गए वाला ऐसे से रोक गए वाला। अरे छोटे छोटे हाँ ओके लास्ट में थोड़ा मैं भोजपुरी में गाना चाहता हूँ एक्चुअली